और रमन, क्या हो रहा है? बस यार फ़ोन बुक कर रहा था। कौन सा फ़ोन यार? जियो फ़ोन बुक। भाई मैंने भी बुक किया था बट अभी तक आया नहीं है। इंतज़ार अब ख़त्म हो गया मेरे दोस्त, जियो फ़ोन अब आ चुका है। क्या बात है यार, बोलना चाहिए था ना, तो पहले ही आ जाता। अरे तुम दिखता ही कहाँ है आजकल। दोस्तों, बहुत समय के इंतजार के बाद फाइनली आज हमारे पास है जियो का फीचर फ़ोन। इस वीडियो में आगे हम देखेंगे इस छोटे से फीचर फ़ोन में जियो ने अपने उपभोक्ताओं को क्या क्या दिया है। मैं हूँ रमन। और मैं हूं मुकेश और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल भगत जी टेक्निकल। जियो फ़ोन का बॉक्स कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। ये उसके सामने का व्यू है और साइड व्यू कुछ इस तरह से दिखता है। इसमें पावर्ड बाय काई ओएस दिया गया है और ये बारकोड वगैरह कुछ दिए गए हैं जो वारंटी पर्पसेस को बिलोंग करता है। और पीछे में आपको जियो के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जो कि हाईलाइट हैं इस फ़ोन के, वो दिए गए हैं बैक में। और जियो प्रीपेड प्लान जो 149 का है वो वर्क करेगा। 153 जो आपको वेबसाइट वगैरह में देखने को मिली है वो इस फ़ोन में काम नहीं करेगा। इस फ़ोन में 149 का ही प्लान काम करेगा। और इस बॉक्स में को खोलते के साथ सबसे पहले आपको जियो का फ़ोन मिलेगा जो कि बेहद ही खूबसूरत और प्लास्टिक बॉडी फ़ोन है। इसमें USB 2 चार्जिंग दिया गया है और एक हेडफोन सॉकेट। और उसके बाद आपको कुछ मैनुअल मिलते हैं आपको बॉक्स के अंदर जो फ़ोन के बारे में फीचर्स को बताते हैं। और उसके बाद आपको वारंटी गाइड मिलती है जिसमें टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह दिए गए हैं। और उसके बाद आगे बॉक्स कंटेंट में आपको एक चार्जर मिलती है जिसकी ब्रांडिंग लाइफ की है। और इसमें 0.2 एम्पियर चार्ज सपोर्ट करता है। और इस बॉक्स में आपको एक बैटरी मिलती है। बैटरी को देखते हैं कितने एम्पियर की है। ये बैटरी है आपकी 2000 मिली एम्पियर की जो कि 3.7 वोल्ट पे वर्क करती है। इसमें भी लाइफ की ब्रांडिंग दी गई है। और बॉक्स में कुछ खास कंटेंट्स नहीं है, न ही ईयरफोन है। जियो फ़ोन का जो फिजिकल ओवरव्यू है वो बढ़िया है, प्रीमियम लुक है। लेकिन जो इसकी बॉडी है वो पूरी प्लास्टिक की है। इसमें एक सिम स्लॉट दी गई है, एक मेमोरी कार्ड स्लॉट दिया गया है और कुछ IMEI नंबर और मैक एड्रेस संबंधी कुछ इन्फॉर्मेशन दिए गए हैं। चलिए अब इस फ़ोन को अब बूट करते हैं। ये हमारा फ़ोन अब बूट होने ही वाला है, हो रहा है। सबसे पहले बूटिंग में आपको जियो डिजिटल लाइफ का लोगो आता है और पावर्ड बाय काई ओएस। ये हमारा फ़ोन अब बूट हो चुका है। अब देखते हैं इसमें कॉन्टैक्ट का व्यू कुछ इस तरह से दिखता है। इसके बाद ये हमारा मेन्यू हो गया। मेन्यू में जियो स्टोर, जियो म्यूजिक। इस फ़ोन के साथ आपको एक सिम मिलेगी जिस सिम को एक्टिवेट इसके बॉक्स के पीछे छिपे बारकोड के थ्रू ही किया जा सकेगा। और इस फ़ोन में जियो के कोई भी ऐप्स प्रीलोडेड नहीं रहेंगे और एक अपडेट के बाद आपको ये सारे ऐप्स मिल जाएंगे और आप इसे यूज़ कर पाएंगे। ये फ़ोन एक डेमो यूनिट है जो आसिफ भाई के थ्रू हमें मिली है जो एक रिलायंस जियो के एम्प्लॉई हैं। तो चलिए अब देखते हैं इस फ़ोन का स्पीकर कितना लाउड है। चलिए एक नज़र डालते हैं इसकी सेटिंग्स की और सबसे पहले देखते हैं इसके स्क्रीन लॉक में आप पासकोड डाल सकते हैं जिसमें 4 डिजिट का पासकोड इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं स्टोरेज सेक्शन में। इसमें आपको मीडिया स्टोरेज मिलती है 1 GB के लगभग और एप्लीकेशन स्टोरेज मिलती है 1 GB के लगभग। और USB स्टोरेज के थ्रू आप इस फ़ोन को किसी भी कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं इसको इनेबल करने के बाद। इसमें हमें 512 MB की रैम मिलती है और 4 GB की इंटरनल मेमोरी मिलती है जिसमें से 2 GB सिस्टम अपने लिए रिजर्व रखती है और 2 GB यूजर्स को मिलती है। आप आसानी से इस फ़ोन को अपने होम वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं और हाई स्पीड इंटर डाटा का आनंद ले सकते हैं। जियो अगर आपका डेटा ख़त्म हो गया है 1 GB तो आप अपने होम वाईफाई से इसे कनेक्ट करके इजीली वाईफाई कनेक्ट कर सकते हैं और इंटरनेट का मज़ा ले सकते हैं।
चलिए अब देखते हैं इस फ़ोन में ब्राउजिंग स्पीड कैसी है और वीडियो स्ट्रीमिंग कैसी मिलती है इस फ़ोन में। सबसे पहले हम गूगल खोल लेते हैं और यूट्यूब में चले जाते हैं और कोई भी वीडियो प्ले कर लेते हैं। अरे कहाँ मर रहे हो सारे के सारे? दूसरे हॉस्टल वालों ने हमारे हॉस्टल का लड़का पीट दिया। अरे नाम क्या है तेरा फ्रेशर? जिसे प्यार दे रहा है आजकल सारा जमाना, मैं ही हूँ वो अमित बढ़ाना। कहाँ से आया है बे तू? इस फ़ोन में इस बटन के थ्रू हम इस फ़ोन को वॉइस कमांड दे सकते हैं, जिसके थ्रू हम गाना प्ले कर सकते हैं या मूवीज़ देख सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक गाना प्ले करके दिखाता हूँ। प्ले वंदे मातरम इन जियो म्यूजिक। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें और अपने आसपास के लोगों को सफाई, स्वच्छता और शौचालय का प्रयोग करने के लिए प्रोत्साहित करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।